गाड़ी है जी टोयोटा कैमरी 2014 मॉडल है। गाड़ी आई है जी रिकवरी पे। इसमें प्रॉब्लम है जी, गाड़ी क्रंक नहीं कर रही है, देखें। ठीक है, ये मैं सेल्फ मार रहा हूँ, यहाँ पे गाड़ी स्टार्ट होनी चाहिए, नहीं हो रहा है। तो सिंपल सा तरीका है, बाहर जाना, बाहर जाके मैं आपको स्टार्टिंग की रिले दिखाता हूँ। रिले ख़राब होगी, आपने किस तरह उसको जंप करके गाड़ी को स्टार्ट कर सकते हैं। बाहर वाले फ्यूज़ बक्से में ये आपको पर्पल कलर की रिले मिलेगी। ये स्टार्टर मोटर की रिले है। इसको आपने बाहर निकाल लेना। बाहर निकालने के बाद आगे क्या करना है वो मैं आपको दिखाता हूँ। इसको आपने ये लगा लेना पॉजिटिव पे। हाँ, स्टार्ट हो गई है। ठीक है, अगर आपकी रिले ख़राब है तो ये वाली जो वायर है, ये फर्स्ट वाली, ठीक है, एक पिन इधर लगानी है, एक आपने इधर लगानी है, आपकी गाड़ी स्टार्ट।